गुज्जर पूरी बगावत पर उतर आए हैं गांव वाले। उनके दिलों में आग लगाई मगर कपटों के सीनों की आग नहीं बुझी। हमारा ही गोला बारूद हमारे ही सीने पर चलाना चाहते हैं साले। और तुम्हारा रावण से भी ऊंचा पुतला बनाकर गोलियों से छली छली कर दिया कमीनों ने। अच्छा जाओ, शेर का शिकार करने के लिए